అయితే ముక్కొట్టు దేవతలు పూజించే మాత గోమాత. అలాంటి గోమాతకు నీడ లేకుండా పోయినప్పుడు ప్రతి ఒక్కళ్ళు చేయి చేయి కలిపి అండగా నిలిచి మన బైంసపట్నంలో గోమాత కోసము నూతనంగా షెడ్ని ఏర్పాటు చేయడం జరిగిందన్నమాట. ఇక దానికోసమే ఈరోజు మన బైంసపట్నంలోని పురాణ బజార్లో గోమాత షెడ్ను ప్రారంభించడానికి మన ముదలు నియోజకవర్గం ఎమ్మెల్యే పవర్ రామరూపాడేలు గారు, అదేవిధంగా గోమాతల కోసము ఏదైతే అక్కడ గడ్డి కోసం కావచ్చు, అదేవిధంగా మేపడానికి దాదాపు 350 ఎకరాల భూమిని దాతగా ఇచ్చినటువంటి మహానుభావులు దారాబ్జీ బ్రదర్స్, దారాబ్జీ బ్రదర్స్ చేతుల మీదుగా, అదేవిధంగా నాగనాథ్ పటేల్ గారి చేతుల మీదుగా ఇయ్యేలా ఇక్కడ ఈ గోమాత యొక్క షెడ్ను ప్రారంభించడం జరిగిందన్నమాట. ముందుగా అక్కడ పవర్ రామారావు పటేల్ గారు, అదేవిధంగా నాగనాథ్ పటేల్ గారు, శ్యామ్ గారు అక్కడ గోమాత యొక్క షెడ్ను అక్కడ ఇనాగ్రేషన్ చేసి గోమాతను లోపలికి తీసుకురావడం జరిగింది. ఇక అక్కడ గోమాతను లోపలికి తీసుకొచ్చిన తర్వాత సకల పూజలు చేసి ప్రతి ఒక్కరు అక్కడ ముక్కోటి దేవతలు కొలిచే దేవత మాత మన గోమాత కాబట్టి ప్రతి ఒక్కళ్ళు గోమాతను రక్షించే విధంగా, గోమాతను కాపాడుకునే విధంగా, గోమాతను మనము ప్రతి ఒక్కరము పూజిస్తూ ప్రతి ఒక్క హిందూ యొక్క బాధ్యత ఈ గోమాతలను కాపాడుకోవడం అని అక్కడ ఉన్నటువంటి హిందూ అయిన కార్యకర్తలు, అదేవిధంగా మన ఎమ్మెల్యే గారు తెలపడం జరిగింది. అంతేకాకుండా పెద్ద మొత్తంలో అక్కడ కార్యకర్తలు, అదేవిధంగా గోమాత అభిమానులు వచ్చి ఈ భక్తులు వచ్చి ఈ కార్యక్రమాన్ని అక్కడ ప్రారంభించడం జరిగిందన్నమాట. ఇక ఈ కార్యక్రమంలో భాగంగానే అక్కడ ఎవరైతే గోమాత యొక్క షెడ్ కోసం విరాళాలిచ్చిందో వాళ్ళ యొక్క పేర్లను కూడా అక్కడ చెప్పడం జరిగింది. ఇక అంతేకాకుండా అక్కడ పూజ కార్యక్రమాన్ని నిర్వహించిన తర్వాత ముందుగా అతిథులకు అందరికీ సన్మానించి అదేవిధంగా వాళ్ళతో శాలతో గోమాత యొక్క చిత్రపటంతో సత్కరించడం జరిగిందన్నమాట. ఇక అంతేకాకుండా రాబోయే కాలంలో కూడా ఈ బైంసపట్నంలో గోమాత కోసం పెద్ద ఎత్తున ఇంకా విరాళాలు ఇచ్చి అదేవిధంగా ఇంకా దాతలు ముందుకు రావాలని కూడా అక్కడ పిలిపివ్వడం జరిగింది. ఇక అంతేకాకుండా మన బైంసపట్నంలోని డ్యామ్ దగ్గర అక్కడ గోమాతకు కూడా నూతనంగా షెడ్ ఏర్పాటు చేస్తున్నారు కాబట్టి దానికోసం కూడా ప్రతి ఒక్కరు ముందుకొచ్చి ఆ కార్యక్రమాన్ని సాగించేలా చేయాలని తెలపడం జరిగింది. और बहुत खुशी की बात है कि वो भी इतना बड़ा कर रहे और अच्छा काम कर रहे, बहुत बहुत खूब है और बहुत बड़ा है सब जन को, बहुत बहुत शुक्रिया। रिटायर होने के बाद हमारे बैसा शहर में पहला काम मैं ये कर रहा हूँ। आज के 5 साल पहले मेरे पास रुक्मी सेन जी, श्यामराव पटेल और उसके सभासदगण मेरे पास आए, आके बोले सब गायें तो बहुत हो गए, गो तो बहुत हो गए, शेड कम गिर रहा, शेड के वास्ते अपने को एडिशनल शेड करना जरूरी है, आप एक दफे आके यहाँ विजिट करो और आप ये प्रॉब्लम देख लो। तो मैं एक दिन विधायक होने के पहले मैं यहाँ पर आके पूरा देख के सही में गाया बहुत है, शेड कम गिर रहा, बरसात में गाया बिगड़े तो मैं रुक्मी सेन जी हूँ और श्यामराव पटेल को उनके सभासदगण को बोला अपने भैंसा शहर में आज 55-60% हिंदू लोग हैं, सबको अपन पैसा मांगेंगे, दान मांगेंगे और शेड का निर्माण करेंगे। उनके उनको बात करने के बाद साहब आपसे स्टार्ट कर दो बहुत अच्छा रहेगा। वो तो मैं तो अभी ये पॉलिटिक्स में आने के बाद इंडस्ट्री और बिजनेस और कारखाना सब छोड़ दिया, मेरे बच्चों के ऊपर छोड़ दिया। मेरे बच्चों को बुला के बोला बेटा ऐसा गौशाला के वास्ते नया शेड निर्माण के वास्ते मेरे पास यहाँ के गोरक्षण समिति वाले आए तो मेरा बच्चा तक्षणी 1 लाख रुपए अपन दे देंगे डैडी बोलते हुए। उसके बाद मैं रुक्मी सेन जी को एक ही रिक्वेस्ट करा जरूर एक दिन तो अपने को उनको रैन आके अपने को दान देंगे। उसके बाद हमारे
यहाँ के प्रसिद्ध व्यापारी नागनाथ पटेल जी के पास जाने के बाद उन्होंने भी 1,11,000 रुपए का डोनेशन दिया। उसके बाद मोहनराव पटेल भोसले के पास जाने के बाद उन्होंने भी 1,11,000 का डोनेशन दिया। श्रीनिवास पापिलवार भी 1,01,000 को डोनेशन दिया। इससे 50 भी बहुत सारे मेरे हिंदू भाइयों 10,000, 20,000, 50,000, 60,000, 70,000 ऐसा करते करते शेड का काम करने के वक्त स्टार्ट हो गया। शेड का काम पूरा हुआ। आज हम बहुत खुशी के साथ हमारे माता बहना भी यहाँ पर है, सबसे मिलकर आज शेड का उद्घाटन किया। वास्तव में सबसे पहले मैं भूदाता को बाजू में गाय को चराने के वास्ते गोरक्षण के वास्ते जमीन दिया उनको हमारे भैंसा शहर की तरफ से मेरे तरफ से बहुत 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 धन्यवाद करता हूँ। भगवान उनको आयुष्य आरोग्य से रखे और हमारा भैंसा शहर का सभी हिंदू वासियों का आपको कभी भी आशीर्वाद रहेगा। आप वेलकम, कभी भी हमारे गांव में आ सकते हैं, आप हमारे अतिथि है। आज बहुत बड़े व्यापारी 1902 में उन्होंने यहाँ पे कॉटन का बिजनेस स्टार्ट किया। और काटन क्या चीज है, कपास क्या चीज है और ओपन मार्केट में खरीदी करने का बहुत सारे सुविधा तुमने दिया हमारे भैंसा शहर के वास्ते। हमारे भैंसा शहर वाले दाराज भी प्रदेश को कभी भी नहीं भूलेंगे। और उसी साथ मंथली मंथली महीना महीना आज यहाँ पर उनके सुपुत्र श्रीमान शाम के चिनाई उपस्थित है। अपने पूर्वजों की पुण्याई और वंशी पारिक देन की वजह से शाम में चिनाई जो अत्यंत परोपकारी और दानशु है श्रीमान जहांगीर जी जमशेद जी चिनाई ने अपने जीवन काल में एक संकल्प किया था कि गो माता का पालन पोषण के लिए उचित व्यवस्था रहे और इसीलिए उन जमीन बेच करे उनका संकल्प श्रीमान आफ्ताब चिनाई साहब ने भैंसा गांव में गौशाला के वास्ते 390 एकड़ जमीन दिया, खरीद कर गौशाले की भेंट दी। इसे किसी कारण वंश से इस औजार का आभार व्यक्त करते हुए हम भैंसा ग्रामवासियों की ओर से विलंब हुआ जिसके लिए क्षमा चाहते हैं। भारतीय समुदाय बहुत ही परोपकारी सेवा भाव से अपना जीवन निर्वाहन करते हैं। उस समुदाय से जुड़ी बहुत सारी कथा प्रसिद्ध है और उनको अभी भी टाटा जी है, जमशेद जी टाटा जी है, उनके ट्रस्ट है, बहुत सारे फारसी लोगों के ट्रस्ट है। वो ट्रस्ट की तरफ से अभी भी अपने भारत देश में कभी भी आकात हुआ समझो कुछ भी दान धर्म करना है, थंडरबोल्ट से फ्लड डैमेज से हुआ तो भी आज दान देते हैं उनको, उनको हमारी तरफ से शुक्रिया मानते हैं। और उसी तरह के पहले मार्केट के म्युनिसिपैलिटी के चेयरमैन ले चुके हैं, उनको अपन बापरा वकील बोल के जानते हैं। उनके पुत्र तो बेटे के बेटे प्रवीण मैसेकर ने यहाँ पर शेड बनाने के वास्ते थोड़ा अपने को तकलीफ हुआ तो 13 घंटे जमीन दिया, उनको भी मेरे तरफ से धन्यवाद करता हूँ। गायों का बहुत निर्लक्षण हो रहा, गाया मर जा रहे, घास नहीं है और नौकर बराबर काम नहीं कर रहे। बोलते बोलने के बाद जब हम नया पहले गवर्नमेंट ने कभी समिति नियुक्ति थे, जब से हम गवर्नमेंट का समिति छोड़ दे के हम प्राइवेट समिति स्थापन करके उस दिन से हम प्राइवेट समिति हमारे सुदर्शन पटेल और उनके सभासद दल ने स्टार्ट किया, जब से यहाँ पर कम से कम आज तक उसके बाद रतनलाल जी दराज हमारे पास नहीं है, उन्होंने भी गाय के सेवा के वास्ते बहुत कुछ काम किया। सबसे पहले गौशाला के श्री किशन जी दरक यहाँ से चेयरमैन थे, उसके बाद शंकर पटेल जी ने भी बहुत कुछ काम किया, गाय के वास्ते शहरों का हमारा काम किया, उनको भी मेरे तरफ से धन्यवाद देता हूँ। आज और एक समिति काम कर रही है उनको भी मेरे तरफ से धन्यवाद देता हूँ। और मैं विधायक होने के कारण इस गांव के रहवासी होने के कारण मैं जरूर एक हिंदू के नाते, हिंदू धर्म का पालन करने के नाते गो को अपन जो माता मानते हैं, हर धर्म के माता मानते हैं, उसको हम जरूर
डेवलपमेंट करेंगे और गायों की सुरक्षा करेंगे। मैं एक मेरे आसमुख से लेता हुआ कहानी आपको सुनाता हूं। गवर्नमेंट ने हमारे मीटिंग को कैंसल करने का, मीटिंग नहीं होना बल्कि करने के बाद यहाँ के बहुत सारे हमारे भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स को अरेस्ट करने का स्टार्ट किए। मेरे पास आए, मेरे पास आने के बाद हमारे यहाँ के एसपी, एएसपी किरण खारे जी उनके यहाँ के एएसपी थे, अभी उन्होंने ट्रांसफर हो गए, उन्होंने मेरे को आके हाथ पकड़ लिया, गाड़ी में बैठो, आपको एसपी का आदेश है, आपको अरेस्ट करने के वास्ते। अरे भाई मैं क्या गुनाह तो नहीं करा, खून तो नहीं करा, राजद्रोही देशद्रोही तो नहीं किया, मेरे क्यों बंदी करने बोलने बोलने के बाद उन्होंने नहीं था ऊपर से आदेश है आपको अरेस्ट करने दूंगा। जब उन्होंने मेरा हाथ पकड़े, मेरे पास दो गायें रहते, एक काली गाय और रेड गाय, दो गायें मैं जमाने से पालता हूँ, जब 15-20 साल से पालता हूँ, और मेरे घर में भी आज 125 गाय है, वो गाय को अपनी तो वो गाय मेरे हाथ पकड़ने के बाद ऐसा पुकारना चालू कर दिए, मेरे आंखों में पानी आया, ब्याम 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 बोल रहे, बोलो मेरे मालिक को क्यों अरेस्ट कर रहे, इतना ईमानदारी। आज हमारा गाय अपन मानते हैं तो सही ने माता के समान आज गाय है। भाइयों, मेरे हिंदू भाइयों को और एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, गाय को कभी नहीं भूलना, गाय को चारा डालना, गाय को रोटी देना, गाय की सेवा करना। आज हमारे बुजुर्ग लोग बोलते हैं गाय के ऊपर अगर अपन हाथ से मालिश करेंगे तो अपने को पैरालिसिस नहीं है ना उनके, ऐसा आयुर्वेदिक से बोलते हैं। बहुत सारे गुण गायों में है, उसका जो मूत्र है वो भी अपन पीते हैं, उसका जो निकलता है उसका गोबर जो निकलता है उससे भी अपन बात आजकल वो टेस्ट वेस्ट निकल गए पुराने जमाने में बात रखते थे। ऐसे बहुत सारे कहानियां हैं और हमारे बहिता वैष्णव के वास्ते डेवलपमेंट के वास्ते अभी 390 एकड़ जमीन में थोड़ा कुछ इंक्रीजमेंट हुआ, और ये जो 30 बाकी का रहे तो 10-30 एकड़ होने के बाद जो जमीन है उसमें से कुछ हमारे प्रोजेक्ट में गया, बचे सौ जमीन के वास्ते हम जरूर उनको फिनिशिंग करके मैं गवर्नमेंट के तरफ से भी मेरे फंड की तरफ से भी फिनिशिंग का फंड दूंगा, और उसके बाद भी अपने को कम मिले तो अपन झोली पकड़ के निकलना जरूर। हिंदू भाई रुपए से लेके लाख रुपए तक दान देते और अपन वो फिनिशिंग भी कंप्लीट करेंगे। भाई मैं आपको मालूम है 500-550 साल पहले अयोध्या में राम मंदिर था, राम मंदिर अपना राम का घर कहा है अपने को मालूम नहीं था। जब 3 साल पहले हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उसका भूमि पूजा किया, गवर्नमेंट का 1 रुपया भी नहीं लेते हुए, स्टेट गवर्नमेंट का रन दो, सेंट्रल गवर्नमेंट का रन दो, 1 रुपया भी नहीं लेते हुए हमारे हिंदू भाई 1 रुपए से लेके 100 करोड़ तक डोनेशन देके आज हमारा राम मंदिर निर्माण के लिए हिंदू भाइयों में इतनी ताकत है, हम सब कुछ कर सकते हैं मुझे आपके सामने बोला। असल तब एक हो जाना, अपनी ताकत बताना होगी, हमें बोलते हुए अभी और आपको सबको मेरे तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया। ये सभासद जो अभी कमेटी है पवन प्रवीण एडवोकेट और उनकी कमेटी, उनको मेरे तरफ से बहुत बहुत बधाई हो, ऐसा ही हमारी गाय की सेवा करें, हमारी तरफ से भी उनका जो भी लाभ रहेगा हम देंगे और गायों की सेवा करेंगे बोलते हुए मेरे दो शब्द समाप्त करते हुए माफी चाहता हूँ। बहुत धन्यवाद, उसके बाद फिर आपको सबको मेरी तरफ से बधाई, थैंक यू।